ब्रीदिंग डिफिकल्टी, सांस लेने में तकलीफ होना प्रेगनेंसी में काफी कॉमन है। डोंट वरी, जरूरी नहीं है कि अगर आपको ब्रीदिंग डिफिकल्टी है तो आपको कोविड है। अब ये प्रेगनेंसी में होता क्यों है? सबसे पहले प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स की वजह से आपकी लंग कैपेसिटी चेंज हो जाती है, जिस वजह से आपको ऐसा लग सकता है कि आप जब आप सांस लेते हैं तो आपको गहरी सांस लेनी पड़ती है। सेकेंड, जैसे जैसे प्रेगनेंसी एडवांस होती है, यूट्रस के बढ़ जाने की वजह से आपका जो डायफ्राम है ये ऊपर पुश हो जाता है, जिसकी वजह से आपकी लंग कैपेसिटी कम हो जाती है एंड दिस इज अनदर रीजन जिसकी वजह से आपको तकलीफ आ सकती है। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं? सिंपल सोल्यूशन, सबसे पहले ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस कीजिए जैसे हम योगा में करते हैं, डीप ब्रीद इन डीप ब्रीद आउट। सेकेंड, जब आप सोते हैं, लेटते हैं तो सीधे मत सोइएगा, कीप 2 पिलोज बिलो योर अपर बैक ताकि आपको 45 डिग्री का एंगल मिले। फिर भी अगर आपको इतनी तकलीफ है सांस लेने में तो प्लीज अपने डॉक्टर को दिखाइए। आपका हीमोग्लोबिन, ब्लड प्रेशर और अगर आपको फीवर या कफ है तो आपका कोविड टेस्ट कराना जरूरी है। अदरवाइज डोंट वरी, इट इज वेरी कॉमन इन प्रेगनेंसी।